थर्ड वन इज ब्लैकी, बेसिकली ये इधर ही रहता है, स्ट्रे डॉग है। Blackie, okay. We are shifting here in this society Bhagavati. It's like 3-4 months ago. So whenever I went to garden, इनके साथ वो खेलता रहता है। One day I saw उसका एक लेग का जो पीछे का है ना, that one. Yeah. Which major cut, I think इस सांप चाकू से किसी ने अटैक किया। Like blood is running, मतलब Okay. not stop. मैंने उसको उठाया और डॉक्टर पास लेके गया। तो फिर उसको एनेस्थीसिया देके के उसका स्टिचेस करवाया। इस इंसिडेंट को कितना टाइम हो गया? 1 month ago. तो उसकी सारी टेक केयर आप कर रहे हैं? अभी फूड, अभी दवाई आपके सामने लगाया है। अभी देखा उसका हमने। वैक्सीन होने वाला है ऑन फ्राइडे। तो इसका जो सारा मतलब एक्सपेंसेस है वो अपने नहीं, हमारा एनिमल्स ग्रुप है तो उसमें हम शेयर करते हैं, तो पीपल्स आर डोनेटेड, कंट्रीब्यूट करते हैं, कोई 500 200 जिसका जैसा एज मच एज पॉसिबल। दैट्स लवली। हाँ।